हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल संगीत स्टे फिट लुक यंग। आज मैं आपके साथ एक प्रोडक्ट के बारे में बताना चाहती हूँ और वो है दिव्य पेय। ये पतंजलि का दिव्य पेय है। ये इस तरह की पैकेजिंग में मिलता है। ये देखिए, दिव्य पेय ये लिखा हुआ है। और ये दिव्य पेय मैं पिछले 10 दिन से यूज़ कर रही हूँ और इसको मैंने कैसे यूज़ किया है कि इससे वेट लॉस हो, ये भी मैं आपको बताऊंगी। और इसमें बहुत अच्छी अच्छी मेडिसिन सब मिली हुई हैं। सारे इसमें अपने स्पाइसेस हैं जो आपके वेट लॉस तो करते ही करते हैं, साथ में ये कफ कोल्ड को भी ठीक करने में सक्षम है। ये देखिए, इसमें लिखा भी हुआ है, ये अगर आप देख पा रहे हैं, ये नेचुरल एनर्जी एनहेंसर एंड यूजफुल इन कफ एंड कोल्ड। तो इसको बनाने के लिए उन्होंने बोला है कि इसमें आप 1 कप पानी में 3 ग्राम दिव्य पेय डालकर पकाएं और उसके बाद दूध और चीनी मिलाकर छानकर पिएं। लेकिन मैं इसको बिना कुछ मिलाए ही पीती हूँ। 10 मिनट तक 1 लीटर पानी में इसको घोल लेते हैं और उसके बाद उसे उबाल लेते हैं तेज आंच पर, और फिर उसको मैं पीती हूँ। तो वो टेस्ट में बिल्कुल भी बीटर नहीं है, ख़राब नहीं। ये देखिए, इस तरह से दिखता है। और इसकी स्मेल जो है वो पूरी की पूरी एरोमेटिक, मतलब स्पाइस जो होते हैं, मसाले, हर्बल स्मेल है, जड़ी बूटी की, अच्छी है। तो ये बहुत अच्छा है आपके कोल्ड एंड कफ के लिए। तो अच्छा ही अच्छा है। गला अगर सर्दियों में या बारिश के दौरान हमारा गला ख़राब हो जाता है, खराश रहती है, तो इस सब के लिए बहुत ही अच्छा है ये चूर्ण या दिव्य पेय जो है। तो इसको मैं बताऊंगी कि कैसे आप ले सकते हैं। इसमें पहले बात कर लेते हैं इसमें है क्या क्या। इसमें बहुत सारी औषधि हैं, लगभग 30 से 40 औषधि इसमें मिली हुई हैं, जिसमें कि दालचीनी, लौंग, चंदन, श्वेत जावित्री, जायफल, काली मिर्च, गुलाब, कमल फूल, अश्वगंधा, चित्रक, अर्जुन, चंदन, लाल चंदन, सरपुंखा, पुनर्वा, आज्ञा घास और जाने क्या क्या, जो चीज़ें मैं भी नहीं जानती हूँ। लेकिन ये बहुत ही अच्छा है। और इस दिव्य पेय, ये जो पैकेट है 100 ग्राम का पैकेट है और इसकी कीमत मात्र 50 रुपये है। और इस पैकेट को मैंने खाली कर लिया है, इसको एयरटाइट जार में भर लिया है मैंने। और ये इस तरह से दिखता है, बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छी खुशबू है इसकी, फ्रेगरेंस है। और इसको मैंने बताया आपको जैसे कि 1 लीटर पानी में 10 मिनट तक उबालिए और उसके बाद इसको पीजिए। और इसके अलावा अगर आपको वेट लॉस के लिए इसे यूज़ करना है तो आप 1 लीटर पानी में 10 मिनट उबालने के बाद गैस बंद कर दीजिए और उसके बाद उस पानी में 1 चम्मच ग्रीन टी मिला लीजिए और ढककर उसको 15 मिनट के लिए रख दीजिए। उसके बाद छानकर उसको दिन भर जब भी आप ग्रीन टी पीते हैं उस वाले टी को पीजिए। तो इससे बहुत अच्छा आपका वेट लॉस होगा। उसके अलावा अगर आपको इतना स्ट्रॉन्ग इफेक्ट नहीं चाहिए इसका, या आपको इसका टेस्ट पसंद नहीं आए सपोज, तो आप इसको सिंपल इसी को ले सकते हैं बिना ग्रीन टी के भी, और जो कि आपके कफ कोल्ड के लिए भी बहुत अच्छी रहेगी। तो उसके लिए आप सिंपल 1 कप वार्म वाटर ले लीजिए, जैसे मैंने लिया है। ये वार्म वाटर में मैंने 1 छोटी चम्मच, लगभग इतनी 1 छोटी चम्मच मैंने इसमें ये दिव्य पेय मिलाया था। और ये 15 मिनट बाद आप इसको डिफ्यूज़ होने रख दीजिए, इन्फ्यूज़ होने, उसके बाद आप इसको पी सकते हैं। तो इसको आप खाली पेट भी ले सकते हैं और अगर आप लंच, ब्रेकफास्ट, डिनर के बाद लें तो भी अच्छा है। तो ये आपके जो जिस तरीके से मैंने बताया है, ग्रीन टी के साथ लेंगे तो वेट लॉस भी करेगा, और अगर आप इसे बिना ग्रीन टी के साथ लेंगे तो ये आपके कफ एंड कोल्ड को ठीक करेगा और आपको एनर्जी भी देगा। आपको इसको पीने के बाद बहुत रिफ्रेशिंग फील होगा। तो अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब टू माय चैनल, और थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, और मिलती हूँ आपसे अगली बार। तब तक के लिए नमस्कार।